ये है हमारे यहाँ का आगरा का मेट्रो स्टेशन जो कि पूरी तरह से बन चुका है रेडी होके। यहाँ पर लिखा हुआ है गेट टू एग्जिट। यहाँ पे सारी चीजें मेंशन है, कहाँ से किसको जाना है नहीं जाना है। यहाँ पे लिफ्ट भी है, क्योंकि लिफ्ट यहाँ पे ऐसी लगाई गई है, कोई भी अपना लाचार आदमी, कोई बुजुर्ग है जो कि ये नहीं चढ़ सकता, चल नहीं सकता, तो उसके लिए यहाँ पे लिफ्ट की सुविधा भी करी गई है। तो अभी वर्किंग में या फिर नहीं है वो टेस्ट तो हमको करना पड़ेगा ना। वर्किंग चलो चलो गाइस इसको चेक करते हैं। ओह आ गई गाइस, वाओ लिफ्ट वाला बहुत तगड़ी बन रहा है क्या। हाँ यार लिफ्ट मस्त है गाइस, आप देख सकते हो।